बिंगो अचारी मस्ती चटपटा स्नैक 66 ग्राम 67 ग्राम वजन 20 रुपए कीमत। परचेज लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। आज करेंगे इसे अनबॉक्स। साफ हाथों से पैकेट खोला और साफ हाथों से बिल्कुल इसे प्लेट करेंगे विथ क्लीन हैंड्स। लुक एट दैट गाइस, बहुत बढ़िया टेम्पटिंग लग रहा है। भीनी भीनी खुशबू। टेस्ट की भी बात करेंगे। वीडियो के साथ जुड़े रहिए। चैनल से नहीं जुड़े हैं सब्सक्राइब करिए। अचारी टेस्ट ज़रूर है। माइल्ड अचार, तीखा नहीं है, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। सब एज ग्रुप के लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। लाइट स्नैकिंग के लिए आइडियल स्नैक है बिंगो अचारी मस्ती। परचेज लिंक्स कुछ डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक और शेयर करें। चैनल से जुड़े सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।